अस्सलामुअलैकुम। हाँ भाई इरफान, कैसे हो? हाँ मैं ठीक ठाक। बड़ी आप बात है, सुनाओ। वैगन और ले ली। जी जी वैगन और ले ली। ये कैसे? परसों तक तो तुम्हारे पास मेहरान थी। ऐसन मेरे पास तो सुबह तक मेहरान थी। तो वो किधर गई? वो सुजुकी भावल नगर को देके और एक्सचेंज में वैगन और 0 मीटर मैंने अभी ली। वाह भाई वाह, क्या बात है। वो कैसे? ये हम बताते हैं। आप अपनी यूज कार में सुजुकी भावल नगर मोटर्स पर तशरीफ लाएं और इवैल्यूएशन के प्रोसेस के बाद आप हासिल करें सुजुकी भावल नगर मोटर से सुजुकी की न्यू कार। मजीद मालूमात के लिए आप तशरीफ लाएं सुजुकी भावल नगर मोटर्स पर या फिर दिए गए नंबर्स पर राब्ता करें।